हाय दोस्तों, सुना है क्या? छींकने से दिल रुक जाता है। अरे नहीं, ऐसा नहीं होता। सच तो यह है कि छींकते वक्त दिल रुकता नहीं, बस जरा सा स्लो हो जाता है। क्यों? चलो बताते हैं। जब हम छींकते हैं तो नाक और गले की नसें दिल को चिल करने का मैसेज देती हैं। बस इसी से ऐसा लगता है जैसे दिल रुक गया हो। तो प्लीज नो टेंशन, ये तो बॉडी का नेचुरल रिएक्शन है। अगली बार छींक आए तो मजे लो, दिल रुकने वुकने का डर मत रखो। अच्छा, दिलचस्प लगाना ये फैक्ट। तो फिर देर किस बात की? लाइक और सब्सक्राइब करो अभी। मिलते हैं फिर किसी और मजेदार फैक्ट के साथ।